हेलो गाइस। तो गाइस आज हम लोग दोबारा से आ चुके हैं NFS नीड फॉर स्पीड नो लिमिट्स। और गाइस सॉरी, मैंने ऐसे ही खेली थी घर पे, तो मैंने नई कार भी अनलॉक कर दी थी, बल्कि 2 कार अनलॉक कर दी थी। यप, 2। और मेरे को लैम्बोर्गिनी का भी वो ब्लूप्रिंट मिला था। ब्लूप्रिंट मतलब कार्ड्स होते हैं। कनेक्ट टू द सर्वर, ओके। नेट भी चल रही है। हाँ सही है, सही है, सही है। ओके ओके। हो मैं ना आपको गाड़ी दिखा दूँ। गैराज 3 गाड़ियाँ हैं मेरे पास टोटल। पहली जो वीडियो में दिखी थी, और दूसरी ये है भाई। इसको मैंने थोड़ा सा अपग्रेड किया है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। ये मेरी फेवरेट में भी है। और एक ये वॉक्सवैगन, इसको भी बस उतना ही अपग्रेड किया है। और ये तो आपको पता ही है, ये अच्छी है। लेकिन इससे भी ज़्यादा जो अच्छी है ना, ये देखो भाई, ये मैंने चलाई भी नहीं है, लेकिन इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। मैंने कहा आप वीडियो में चलाऊंगा। और ये BMW, भाई इतनी खतरनाक है, चलाइए ये। एक मैच इससे करते हैं, ठीक है? फिर गाइस देखते हैं क्या होता है। चलो फ्यूचर अनलॉक। ओह, टेक मी देयर, where I have to go there, जहाँ पर पहले गया था वहीं। और यहाँ क्या है? मोड शॉप। भाई मोड शॉप में बहुत टाइम लगता है, छोड़ो भाई। मोड शॉप में पूरा लोड होना पड़ता है, इसलिए मैं मोड शॉप नहीं कर रहा, वरना इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। चलो, और ये मैंने इसको भी इस बॉस को भी, स्लेयर को भी ख़त्म किया था, और इसको भी ख़त्म कर दिया था। इसको आपके सामने करूँगा, ओके। BMW है गाइस हमारे पास। क्रिस नाम है इस लड़की का। फोर्ड मस्टैंग बॉस। अच्छा, इसके पास फोर्ड मस्टैंग बॉस है, ये देखो भाई। मेरे पास BMW है। का आवाज़ बढ़ाओ। ओ भाई, ओ भाई, ज़्यादा नहीं हो गया? अरे अच्छा बेटे, चलो गाइस, मैं इससे ना ड्रिफ्ट भी कर सकता हूँ। ये देखो, ये ड्रिफ्ट करूँगा, ड्रिफ्ट। Oh no, crash, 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 no. Crash. Oh no, oh, oh, हमसे, हमसे बड़ू, हमसे ना, अरे, ए भाई, no, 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 ऐसे कैसे? क्या ड्रिफ्ट मारी थी? क्या ड्रिफ्ट मारी थी? Oh no, crash, crash. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. No, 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 no. क्या स्मूथ ड्रिफ्ट मार रहा हूँ मैं गाइस। देखो बस, सीखो गाइस, सीखो। ये ये चीज गाइस, क्या मारा है, ओए ओए, अच्छा मारा। 2 मिनट गाइस, ये हाँ बस छोड़ो। ओके, पैसा मिल गया, पैसा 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 मिल गया, पैसा मिल गया। ये क्या है? कॉर्नस गैस, ओके। अच्छा, अगर मैंने ये रेस जीती ना, है? अच्छा अच्छा, वायलेट ट्रक ना, ओके ओके।
हो गया है छी कोई तो स्मूथ चल रही है रे वो क्रैश नहीं करना क्रैश नहीं ओ नो ओए बैलेंस पड़ी है गाइस ओ नो ड्रिफ्ट हो रही है जल्दी ओ भाई जल्दी ब्रेक का मेरे को पता नहीं है ये व्हाट अ ड्रिफ्ट भाई ओके सक्सेस हो गया गाइस बहाने मत बना जा चलो लेट्स गो लेजेंडरी मेरे को लेजेंडरी मिला है ओके ओके बॉक्स लेकिन अगर नहीं चलाए तो कोई बात नहीं ऑन कैसे भाई वो बहुत आगे लेकिन अपन से नहीं आई मीन अभी तो आगे लेकिन ज़्यादा देर तक होगा नहीं 13 सेकंड ओ वो दिखा पता नहीं कौन सी गाड़ी लेकर आ रहे हैं देख रहा है ना ड्रिफ्ट गाइस ड्रिफ्ट मार कर निकलो चले कैसे ये क्या एंट्री मारी गाइस ओह 2 4 6 ओह क्या ड्रिफ्ट गाइस लाइक और सब्सक्राइब कर दो प्लीज बच गया ड्रिफ्ट मार कर देंगे ओके T35 REP connector okay okay no BMW Darius ओके अच्छा उसके पास भी उसके साथ BMW है बस मेरी मॉडिफाई नहीं हो और उसकी मॉडिफाई कस्टम गाड़ी हो उसके बाद लेकिन फिर भी गाइस देखो मैं ठोक कर ही जाता हूँ ये एलिस भाई एल्विश कौन है बे एलएनएस कैमर भाई ये अच्छा है गाइस अरे ए भाई एलएनएस भाई के चक्कर में ओरे ओ नो मेरा बूस्ट खत्म नो गाइस आई कांट नो फास्ट आई कैच अप मैंने कैचअप कर लिया ओह बिल्कुल क्लोज तो चलो ओके
That was a good. I want this. Oh, wheel segment. Okay. Good. Rush here again. Car select. अच्छा चलो ठीक है. इसके लिए बहुत ज़्यादा चाहिए. Oh my god. Sweet race, I am in. Where did these guys come from? This is not 244. Okay. Cops split. बोलना बे. अब बोलना बे. बाबा अब बोल. ओह डेरियस भाई बहुत प्रो बन रहे हैं. प्रोगंती कर रहे हैं. अभी मैं अपना जलवा दिखाऊं क्या? चल बे. कौन है बे? कोप्स को भी आगे नहीं रहने दूंगा. ओह हमसे आगे. भाई वो बहुत तेजी से कर रहा है. नहीं अब तो मैं आगे जा रहा हूँ. अबे कौन क्रैश हो गई. अबे नहीं यार. नहीं. ओके यार फेल्ड. ओके समझ सकता हूँ भाई. कल आप भी खेलो ना. We try. First to the finish. चल बे. टक्कर मारूंगा ना. मैं रॉन्ग में जाऊंगा. रॉन्ग में तो जाएंगे नहीं और अपन आ जाएंगे लोग. ये चीज. ये ओह नो. यहाँ पर कॉप्स पता नहीं कैसे आगे आ गए. ओह माय गॉड क्या हुआ ब्रो. पटक. ओह क्या मैंने इसको. अब भाई अब ज़्यादा हो रहा है. ओके ओ ठोकते गया होगा इसे. ये अच्छा था. ओके गाइस दैट वाज फॉर टुडे. मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में. तब तक के लिए गुड बाय.